आज आम श्यामपुर मौजार सेंट्रल एनफोर्समेंट मॉनिटरिंग कमिटी माध्यम जी डिपार्टमेंट बीडीए बीएमसी आपनकर पुलिस फोर्स को नहीं एक मिलित एनफोर्समेंट एविक्शन ड्राइव चली 3/1/235 उपर 3टी प्लॉट 690 बाय 1208 692 और 693 मिसिकी 3टा प्लॉट 3/1/235 जगह सरकारी जमी उपर आज एविक्शन कार्यक्रम रही आसंता काली भी अच्छी 2 दिन धरी चलो बर्तमान सुधा आम 14टा घर एविक्शन कर सारू 2 दिन भीतर संपूर्ण करने को चेष्टा कर लोक मैंने सचेतन हवा दरकार किंतु जना पड़े नुआ कंस्ट्रक्शन किसी जो मैंने कहते सचेतन हवा दरकार सरकार जगह यहाँ पब्लिक प्रॉपर्टी एगुड़ा एविक्शन करा जाए रखा ना यहाँ 84 एकर बाहर बर्तमान सुधा आम 14टी घर देखिलु आइडेंटिफाई कर सर्वे भी चलती 2 दिन प्रोग्राम भी अच्छी जहाँ भी थी 3/1/235 जगह पर 3टा प्लॉट 690 बाय 1208 692 और 693 श्यामपुर मौजारू संपूर्ण उच्छेद करा पाचेरी करा सुरक्षित रखा।